बहुत बढ़िया बात कह रहे हैं। पेयजल भी अपने साथ लेके जाना चाहिए। तो 5 लीटर की इंसाफ की डगर पे बच्चों दिखाओ चल के, ये देश है तुम्हारा, नेता तुम ही हो कल के। इंसाफ की डगर पे बच्चों दिखाओ चल के, ये देश है तुम्हारा, नेता तुम ही हो कल के। दुनिया के रंज सहना और कुछ न मुंह से कहना, वही लड़ते देखे हैं मैंने। चाहे जो मजबूरी हो मांग हमारी पूरी हो, चाहे जो मजबूरी हो मांग हमारी पूरी हो, चाहे जो मजबूरी हो मांग हमारी पूरी हो। परम आदरणीय उपस्थित आइए और रेल प्रशासन के बल के कर्मचारी, हमारे स्टेशन पर हमारे भाई अब तक रहे, बंटवारा हो गया है थोड़ा सा, 2 भाई बिछुड़ जाते हैं, वो बच्चे लेके उधर हो गया, अगर बच्चे लेके उधर, वो स्थिति आ गई है। स्टेशन की मांग मनवाने के लिए जो हमारी बिल्कुल बेहद न्यायोचित मांग, ये नारा लगाया चाहे जो मजबूरी हो, मजबूरी कुछ नहीं है, हमारी मांग सबसे जायज़ है और इसे पूरा करने की तो सरकार करेगी। लेकिन आज भी एक शिकायत आई है, सब लोग ध्यान से सुने और मैं चाहता हूं कि उसकी पुनरावृत्ति नहीं हो। प्रशासन स्टेशन को उखाड़ रहा है, ये ठीक, वो ये टीन शेड लगा रहा है किसी ठेकेदार को, उसके भी तो बच्चे हैं, वो भी तो रोटी के लिए ठेका लेते हैं अपने बच्चों की गुजर बसर के लिए, उन्होंने अपनी लेबर लगा रखी है। पता नहीं कौन विद्यार्थी कौन युवा, शायद उसका गृहवान पकड़ लिया, अच्छा व्यवहार नहीं किया। मैंने ऐसा वहाँ है कैसे लोग रहते हैं, आशीर्षा संभाव और ध्यान देने के लिए तो गोपिकाओं ने उलाना दे ही दिया कि हेलन से बोला, अरे ठाड़ा है जइयो रे, और बजरंग गाली बात बात में तुम्हारे यहाँ गाली देखी है, बूढ़ों देखी तुमने कहा सहूर है, गाली दे तो आवाज़ें खींच के बोल रहे हो, तो ये हमारे यहाँ की प्यार की संस्कृति है, इसे कोई बुरा न माने, वहाँ तक तो बात अलग, लेकिन हम किसी के साथ दुर्व्यवहार करें, बाहर से आने वाला आदमी कोई अच्छी गंदी भावना लेके जाए, कोई भी ऐसा व्यवहार न करें। हम शुद्ध रूप से शुद्ध आत्मा को शुद्ध करके अपना आंदोलन करें, गांधीवादी नीतियों पर करें, यही प्रशासन को आश्वासन दिया जा रहा है, यही यहाँ के जिला प्रशासन से विनती की है। आज उन्हें जिलाधिकारी मथुरा को हड़ताल का नोटिस सभी गांवों के बुजुर्गों की, युवाओं की, इन सबकी जो एक बैठक पंचायत हुई उसमें निर्णय लिया गया और पता नहीं क्यों एक ऐसे कमज़ोर कंधों पर वजन डाल दिया गया जो शायद इस वजन को ओढ़ने में कठिनाई महसूस कर रहा है, क्योंकि उम्र ऐसे युवा को देनी चाहिए थी कमान, जो बिल्कुल युवा होता, मजबूत होता, फिर भी जब समाज ने एक जिम्मेदारी डाली है तो मैं आपको आश्वासन देता हूँ कि मैं सफलता असफलता एक अलग बात है, असफलता उन लोगों को मिलती है जो सफलता पाने के लिए ईमानदारी से प्रयास नहीं करते। इसलिए पहली कसम हम ये खाएं
कि मन में और मुंह पे कोई अंतर नहीं होगा। जो हमारे अंतर मन में है वही बात हमारे मुंह पे होगी। इस बात की कसम खानी होगी हमें, और ये प्रतिज्ञा भी करनी होगी कि हम इस आंदोलन को बिल्कुल शांतिपूर्वक चलाएंगे। किसी से हमारा कोई दुश्मनी नहीं है। जिस प्रशासन से जिसका टकराव है, हमारी उनसे भी लड़ाई नहीं है। क्योंकि वास्तविक रूप से यदि व्यक्तिगत रूप से सोचा जाए तो उनके घर का तो कुछ गया नहीं, न उन्हें कोई लाभ होना है। हाँ, यदि वो सोचते तो हानि जरूर उन्हें भी हुई है कि जब रिटायर होके आएगा और जब मृत्यु सैया पर होगा तो जो पाप किए उसने, जो लोगों की आत्मा उस पर पड़ेंगी, वो जनरल मैनेजर और DRM ये कहेगा कि मैंने पाप किया था, उसका प्रायश्चित अब कर रहा हूँ मैं। जब कुछ होगा DRM GM को भोगना होगा। ये जनता की हृदय की आवाज़ है जो उसे मिटा देगी, उसे छोड़ेगी नहीं, कहीं का भी नहीं छोड़ेगी। इसलिए हम अपने काम के लिए प्रतिबद्ध हो जाएं। जो जिलाधिकारी महोदय को नोटिस दिया गया है, उस नोटिस को मैं आपको पढ़ के सुनाता हूं कि क्या नोटिस दिया है, क्या उसके अंदर लिखा है। इसकी भाषा इस प्रकार है। नोटिस प्रेषक हरस्वरूप पाराशर, अध्यक्ष सोनी स्टेशन। अपने हो या पराए, सबके लिए हो न्याय। अपने हो या पराए, सबके लिए हो न्याय। देखो कदम तुम्हारा हरगिज न डगमगाए। देखो कदम तुम्हारा हरगिज न डगमगाए। रास्ते बड़े कठिन हैं, चलना संभल संभल के। रास्ते बड़े कठिन हैं, चलना संभल संभल के। इंसाफ की डगर पे बच्चों दिखाओ चल के, ये देश है तुम्हारा, नेता तुम्ही हो कल के। स्टेशन से अपने उत्पाद को आसानी से निकटतम शहरों में ले जाकर एवं रोजमर्रा के उपयोग की चीजें शहरों से ग्रामीण क्षेत्र में लाकर अपना जीवन निर्वाह कर रहे थे। सेवा कर्मियों को रोजाना आने जाने की विशेष सुविधा इस स्टेशन के माध्यम से उपलब्ध हो रही थी, लेकिन रेल प्रशासन ने ये बहाना लेकर कि इस स्टेशन की आमदनी कम है, एक स्टेशन से दूसरे स्टेशन की मानक के अनुरूप नहीं है तथा ये स्टेशन घोर जंगल में है। शासन एवं रेल मंत्रालय को मिलकर ग्रामीण क्षेत्र के इस महत्वपूर्ण रेल स्टेशन को समाप्त करा दिया, जिसे लेकर क्षेत्रीय जनता में भारी आक्रोश फैला हुआ है और व्यथित होकर संघर्ष पर उतारू है। महोदय, कोई भी संघर्ष करने से पहले हम अपना उत्तरदायित्व समझते हुए आपको अवगत कराना चाहते हैं कि सोनई रेलवे स्टेशन की बहाली के लिए क्षेत्रीय जनता ने सर्वसम्मति से 21/5/7 दिन सोमवार को 10 बजे सुबह से रेलवे स्टेशन सोनाई पर क्रमिक अनशन शुरू करने का निर्णय लिया है। आवाज दीजिए, हमें कहें, आवाज दो, आवाज दो, आवाज दो। निर्णय लिया है। यदि समय रहते जनता की इस बेहद महत्वपूर्ण मांग को पूरा नहीं किया गया तो क्रमिक अनशन आमरण अनशन में तब्दील कर दिया जाएगा। कि सर पे इज्जत का ताज रखना, इंसानियत के सर पे इज्जत का ताज रखना। तन मन की भेंट देकर भारत की लाज रखना। तन मन की भेंट देकर भारत की लाज रखना। जीवन नया मिलेगा
चिता में जल के। जीवन नया मिलेगा अंतिम चिता में जल के। इंसाफ की डगर पे बच्चों दिखाओ चल के। ये देश है तुम्हारा नेता तुम्ही हो कल के। इंसाफ की डगर पे बच्चों दिखाओ चल के। ये देश है तुम्हारा नेता तुम्ही हो कल के। स्टेशन बचाओ संघर्ष समिति, ये जिलाधिकारी को नोटिस दे दिया गया है। आज उनके कार्यालय में जिलाधिकारी नहीं थे। उन्हें बताया गया कि जो एडीएम प्रशासन है, एडमिनिस्ट्रेशन के उन्हीं के जिम्मे आता है ये। और ये नोटिस भी हमारा मानवेंद्र जी जो मानवेंद्र जी के छोटे भाई नरेंद्र जी ने अपने हाथ से, शायद एडीएम प्रशासन कोई पांडे जी, ये कॉपी माननीय रेल मंत्री जी लालू प्रसाद जी यादव को फैक्स नंबर लेकर के लगाई गई। उनके कार्यालय में टेलीफोन की घंटी जाती रही। हेलो करने के बाद उसने भी उठा के रख दिया। उनके फैक्स की मशीन बंद थी। ये तो केंद्रीय सरकार की व्यवस्था है, ये सुनने को तैयार नहीं। वैसे मैं नहीं कहता, उसने कहा था कहाँ सरदार भगत सिंह ने अंग्रेजों के खिलाफ भैरों के कान खोलने के लिए उनका सब आपके मन की सी भी तो बात की। हाँ, ये पीछे की बात है। ये लास्ट स्टेज है, जब कोई नहीं सुनेगा तो हम फिर भी हाथ नहीं उठाएंगे, हम नहीं तोड़ने, हम शांत प्रिय रहे। हे मृगस्य जन्म, सोने के मृग का जन्म संभव है, धातु में जीवन नहीं होगा तब असंभवम एवं मृगस्य जन्म तथापि रामो दुर्गेन मृगाय। फिर भी रामचंद्र जी परमात्मा थे। इसलिए हमें बड़ी समझदारी से काम लेना है और बुद्धि को मलिन नहीं करना है। एक उर्दू के किसी शायर ने, उसका नाम मुझे याद नहीं है, उसने एक बात कही है, क्या खुदी को कर बुलंद इतना। खुदी को उर्दू नहीं आता, मैं शायद उसका अनुवाद सही न कर पाऊंगा। आप जरूर बता दूंगा मैं आपको। खुदी को कर बुलंद इतना कि हर तकदीर से पहले अंधे से पूछे बता तेरी रजा क्या है। जो इच्छा शक्ति होती है इतनी दृढ़ करो क्या वो तकदीर लिखने वाली जो बहमाता है यही ईश्वर है, वो स्वयं उतर के आए और उससे कहे कि तू अपनी तकदीर में क्या लिखवाना चाहता है, मैं अपने हाथ से वही लिखने को तैयार हूँ। तो इनके कह टका उठते हैं, ये खुदा नहीं है, ये राजनेता खुदा नहीं है, वो उस खुदा लेकिन मित्तल साहब इनके लिए ये कॉपी कर दी गई है। और जो हमारे सबसे बड़े मित्र हैं, सबसे ज्यादा जनता के हैं, माननीय श्री सुखबीर सिंह जी, तुम हाय हाय नहीं कह सके अपने मित्र के लिए। हमारे मित्र फैक्स पहुंचने में उन्हें लगी है। और ये अमर उजाला में आज जो छपा है, जो उसने कवरेज किया है, ये कॉपी भी जीएम साहब को भेज दी है, जिसका शीर्षक है सोनई स्टेशन को ग्रामीणों में क्रांति, नाराजगी, 50 गांव के प्रेषित लोगों ने ठोका ऐलान, एनी रेलवे की ईंट से ईंट बजाने का संकल्प, कर्णकंसन करो मरो की नीति बनी।
किसी भी कीमत पर हाल्ट स्टेशन न बनने देंगे। रेल मंत्री और शीर्ष अधिकारियों को ज्ञापन भेजा। सभी संबंधित अधिकारियों को, हमारे जिले के महामान्य जिलाधिकारी महोदय को सबको कॉपी भेज चुके हैं। लालू जी को पहुंच गई। ये कार्रवाई यहाँ तक हो चुकी है। अब आपके सामने मेरे विशेष सहयोगी, मेरे प्रिय, माननीय तस्वीर नहीं लूंगा कि उम्र में छोटे हैं इसलिए प्रिय हैं, श्री शेख जी शेख साहब। अब आपके सामने कोई आदमी उस इंटरव्यू जिसके यहाँ उसकी वेब हो भारतीय चैनल, तो आज क्या नाम था उसका, ऋतु शर्मा, एक लड़की जो चैनल की जो पत्रकार है लड़की, उसने दिया है और उसने कहा है, पहले उसने सारी बात पूछी हमसे, उसने नोट की, बोले जो बात आपने मार्मिक दिल से यहाँ से की है, बनावट नहीं है, मैं आपसे प्रश्न करती हूँ वही बात आप कहिएगा। ये आपका प्रसारण होगा, उससे आज ही होगा। और जिस दिन आपका आंदोलन शुरू हो रहा है मुझे बता दीजिए, ये चैनल उन अनशनकारियों के उस समय जो फंक्शन होगा वो कवरेज करेगा। इसलिए सोमवार को जब ये अनशन पर लोग बैठें तो ज़्यादा से ज़्यादा संख्या में हमारे चाचा, ताऊ, भैया, बेटा, भतीजे, नाती, पोते, माँ, बहन, भाभी, आगे बैठा लो, आगे आगे ले लो, आगे भैया पीछे ले लो जो कई गुलवावा यार बैटरी बेकार बेकार खत्म है अभी। मथुरा नगर पंचायत के अध्यक्ष और वहाँ के 45 पार्षदों ने ये कहा है कि हम आपके साथ कंधे से कंधा मिला के खड़े हैं। और जिले के राजनेता धीरे धीरे करके आपके यहाँ आपको समर्थन घोषित करेंगे। उन्होंने कहा है कि हमारा समर्थन धरती पे होगा, हवाई समर्थन नहीं है। कंधे से कंधा मिला के आपकी अपने भाइयों का तो स्वागत करते ही रहे हैं, लेकिन मुझे खुशी है, आप सबको भी खुशी होनी चाहिए कि भारत में वीरांगनाओं को विशेष स्थान रहा है। झांसी की रानी जो और कर गई थी, वो क्या नाम था उनका, पद्मावती, पद्मिनी, रजिया बेगम, झांसी की लक्ष्मीबाई थी। हमारी माता, हमारे बच्चों की, हमारी पुत्रवधू, ये भारत यत्र नार्यस्तु पूज्यन्ते रमन्ते तत्र देवता, जहाँ स्त्रियों की पूजा होती है देवताओं का निवास वहीं होता है। इसलिए आपके आंदोलन में अग्रणी भूमिका अदा करने के लिए हमारी माता बहनें, ये अबोध बच्चे जिनका भविष्य जा रहा है, वो भी आपसे पीछे नहीं है। हमें बड़ी खुशी है कि वो अग्रणी भूमिका अदा करेंगी और हमारे लेके रहेंगे।
हमारी मांगे पूरी हो, चाहे जो पूरी हो, हमारी मांगे पूरी हो, चाहे जो पूरी हो। जय हिंद, जय भारत। अब आपके सामने हैं पूरी करो जिंदाबाद जिंदाबाद पूरी करो पूरी करो जिंदाबाद। किसी तरह से कदम पीछे नहीं हटाना। हमको अपने इस रेलवे स्टेशन पर यह आंदोलन करने की आवश्यकता क्यों पड़ी? आप लोग सभी जानते हैं, जितने मुझ जैसी उम्र के और मुझसे बड़ी उम्र के लोग हैं उनको पता है कि ये रेलवे स्टेशन पहले यहाँ नहीं था, पहले हमारे गांव के मध्य में ही था। लेकिन आवश्यकता पड़ी इस बात की कि भाई हमारा रेलवे स्टेशन एक बहुत छोटी जगह पे है, वहाँ अन्य किसी प्रकार की सुविधाएं यात्रियों के लिए नहीं है, क्षेत्रवासियों के लिए नहीं हाँ सही है नहीं कर आप लोगों को याद होना चाहिए कि अब ये आपका आंदोलन क्रमिक अनशन के रूप में शुरू हुआ है, लेकिन ये अब रुकने वाला नहीं है। उस वक्त तक नहीं रुकेगा जब तक हमारे उद्देश्य की पूर्ति नहीं हो जाती। मैं ज्यादा लंबा भाषण नहीं दूंगा, केवल मेरा कार्य होगा आपके सोए हुए उस इंसान को, उस व्यक्ति को, उस फर्ज को, उस कर्तव्य को जगाने का। आप लोगों को याद हो, अगर सन 1857 में हमारा ये भारतवासी एकजुट होकर
योजना के आधार पर आक्रमण किया होता तो भागीदारी होगी, तो आज चारपाई पर आराम कर रहे हो। प्यारे साथियों, उस समय का नेतृत्व भी इस भारतवर्ष में मुगल साम्राज्य के अंतिम बादशाह जफर के हाथ में था। और ये भारतवासी ये सोच रहे थे कि इन अंग्रेजों को, तो मैं आपको संज्ञा दे रहा हूं, आपके बीच में उपस्थित आपके संघर्ष समिति के अध्यक्ष श्री हसन उपारा सर की, आज के हमारे इस आंदोलन के अगर किसी नौजवान के कंधों पर होता अरे भाई आपकी जवानी अब आपकी बस की नहीं है।